إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه رواه أحمد وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم رواه مسلم تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم سامعین, عقیدے کا ایک انتہائی اہم باب ہے خوف, یعنی اللہ سے ڈرنا. قرآن مجید میں اس کے لیے کئی الگ الگ لفظ استعمال ہوئے ہیں. کہیں وجلت کا لفظ استعمال ہوا, کہیں خشیت کا لفظ استعمال ہوا ہے, کہیں ہیبت کا لفظ استعمال ہوا ہے. الگ الگ لفظ استعمال کیے گئے ہیں جو اپنی معنویت رکھتے ہیں. شریعت اسلامیہ نے تمام اعمال کے دار و مدار کو نیتوں پر رکھا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلی روایت جو بیان کی ہے وہ یہی ہے, انما الاعمال بالنیات, تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اور نیت کہاں سے کی جاتی ہے؟ دل سے کی جاتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کو اپنی دوسری حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ انسان کا جو دل ہے اس کی حیثیت کیا ہے. اس کی حیثیت کو بیان کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الا وان فی الجسد مضغا, کہ جسم انسانی کے اندر گوشت کا ایک لوتھڑا ہے, اذا صلحت صلح الجسد کلو, کہ اگر وہ درست ہوتا ہے تو پورا کا پورا انسان درست ہو رہا ہے, یعنی اس کے سارے معاملات بہتر ہوتے ہیں. واذا فسدت فسدت الجسد کلو, اور جب یہ دل بگڑ جاتا ہے یعنی دل کے اندر خرابی پیدا ہو جاتی ہے, نیتوں کے اندر خرابی پیدا ہو جاتی ہے, فطور پیدا ہو جاتا ہے, تو فسد الجسد کلو, پورا کا پورا جسم بگڑ جاتا ہے, فساد کا بگاڑ کا شکار ہو جاتا ہے. الا وہی القلب, سنو وہ جسم کا ٹکڑا, گوشت کا ٹکڑا دل ہے. شاعر نے جس کے بارے میں کہا کہ دل کے بگاڑ سے ہی بگڑتا ہے آدمی, جس نے اسے سنبھال لیا سنبھل گیا. یعنی پورا دار و مدار دل کے پر نیتوں کے پر رکھا گیا ہے. یہی وجہ ہے کہ آخرت کی کامیابی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم, اس دن یعنی بروز قیامت کسی کو اس کا مال اور اس کی اولاد فائدہ نہیں دے گی, بلکہ کون سی چیز فائدہ دے گی اور کون سی چیز انسان کی کامیابی کا ذریعہ بننے والی ہے؟ قرآن مجید نے کہا الا من اتى الله بقلب سلیم, مگر وہ جو اللہ کے پاس قلب سلیم یعنی صحیح سالم دل, جس میں شرک و بدعات خرافات گناہوں کے دھبے نہ لگے ہوئے ہوں, یا اگر لگ گئے غلطی کوتاہی لاپرواہی کی بنیاد پر اسے توبہ کے ذریعے استغفار کے ذریعے صاف کر لیا گیا ہو.
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिल की इसी अहमियत को बयान करते हुए इरशाद फरमाया, जैसा कि मुसनद अहमद की रिवायत में है, ला यस्तकीमु ईमानु अब्दिन हत्ता यस्तकीम कल्बु, के बंदा उस वक्त तक इस्तेकामत इख्तियार नहीं कर सकता, इस्तेकामत यानि दीन के पर जमे रहना, अमाल को तसलसल के साथ अदा करना, हर अमल खैर को अदा करने की कोशिश करना, उसके पर जमे रहना, ये कब तक, ये दिल का इस्तेकामत इख्तियार करना कब मुमकिन है, जब के उसका दिल मुमकिन हो, यानि दिल दुरुस्त होगा तो इस्तेकामत नसीब होगी, बगैर दिल की दुरुस्तगी के ईमान के पर इस्तेकामत नसीब नहीं हो सकती है, उसके लिए दिल की इस्लाह करनी होगी। और सही मुस्लिम की रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह ला यंज़ुरु इला अजसादिकुम, अल्लाह तुम्हारे जिस्मों की तरफ नहीं देखता कि हमारे जिस्म कितने खूबसूरत है, हम कितने हसीन हैं, ये अल्लाह नहीं देखता है, ज़ाहिरी चीज़ों के पर अल्लाह की नज़र नहीं है, यानि उन चीज़ों के पर अल्लाह आखिरत के दिन का कामयाबी और नाकामी का फ़ैसला नहीं करेगा, बल्कि फ़ैसला किस चीज़ के पर होगा, वला इला सुअरिकुम, अल्लाह ना हमारी सूरतें देखता है ना जिस्म देखता है, बल्कि वला कि यंदुरु इला कुलूबिकुम, बल्कि वो तुम्हारे दिल देखता है, यानि तुम्हारी नीयतों को देखता है। यही है खौफ का मरकज़। खौफ कहाँ होता है, उम्मीद कहाँ होती है, ये दरअसल हमारे दिलों के अंदर होती है। अकीदे का इंतहाई अहम बाब उम्मीद और खौफ है। इसके बारे में उलमा बहुत प्यारी मिसाल बयान करते हैं कि उम्मीद और खौफ यानि अल्लाह तबारक व तआला से उसकी जन्नत, उसकी रहमत की, मगफिरत की उम्मीद रखना, और साथ ही साथ उसके गज़ब से, उसके अदाब से, गुनाहों से डरना, ये कैसे होना चाहिए, ये दोनों मुसावी होना चाहिए, यानि 50-50%। ये नहीं कि खौफ बहुत ज़्यादा हो जाए या उम्मीद बहुत ज़्यादा हो जाए। अगर इंसान खौफ की तरफ माइल हो जाएगा तो फिर उम्मीद का दामन छोड़ देगा, और अगर बहुत ज़्यादा उम्मीद की तरफ यानि मुर्जिया बन जाएगा, थोड़े थोड़े अमाल की बुनियाद के पर बड़ी बड़ी कामयाबी के बारे में सोचने लगेगा, तो फिर ये उसे इरजा की तरफ लेकर जाती है। यानि मुर्जिया एक फ़िरका था जो ये समझता था कि, और ये चीज़ें आज भी हमारे लोगों के दरमियान पाई जाती है, इरजा की, मुर्जिया फ़िरके की, कि ईमान एक जामिद शय है, यानि एक मरतबा हमने ज़बान से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लिया, उसके बाद अमल की कोई ज़रूरत नहीं, बल्कि ज़बान से पढ़ लेना यही हमारी निजात के लिए काफ़ी है, ऐसा नहीं है। बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल ईमान बिदउ व सबउन शोबा, के ईमान की 60 या 70 से ज़्यादा शाखें हैं। फ़अफ़ज़ल हुआ कौल ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे अफजल और सबसे बेहतर शाख इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तौहीद की गवाही देना, और सबसे अदना दर्जे का ईमान का शोबा यह है, इमातुल अदा अनि तरीक, रास्ते से तकलीफ दह चीज़ को हटा देना। वल हया शोबतु मिनल ईमान, और हया ये ईमान का एक हिस्सा है। तो यहाँ ईमान के बारे में आपने कहा कि ईमान सिर्फ ये नहीं है कि ज़बान से कह दिया जाए, बल्कि अहल सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि ईमान ये कौल व अमल, ये ज़बान से इकरार करने और अमल के ज़रिए उसे साबित करने का नाम है। यजीद व यनकुस, ये जितना ज़्यादा नेक काम करेंगे उतना ज़्यादा बढ़ेगा, और जितना बुरा काम करेंगे, जितने गुनाह के काम करेंगे, नाफरमानी करेंगे, ईमान में उसी के बकदर कमी वाक़ होगी। ये अच्छाइयों से, नेकियों से बढ़ता है और बुराइयों से घटता है, ये कोई जामिद शय नहीं है जैसा कि मुर्जिया का अकीदा है। तो उम्मीद और खौफ, इसके बारे में एक मिसाल बहुत प्यारी दी जाती है अकीदे के बाब में कि उम्मीद और खौफ परिंदे के दो बाजुओं की तरह है। जैसा कि परिंदा अपने दो पंखों के पर, दो बाजुओं के पर प्रवास करता है, अगर उसका एक बाजू या एक पंख ये ज़ाय हो जाए या तो फिर काम ना करे, तो नतीजा क्या होगा, वो प्रवास नहीं कर सकता। उसे प्रवास करने के लिए अपने दोनों बाजुओं का सही सालिम और एक दूसरे के मुतवाजी होना ज़रूरी है, उसके बगैर वो प्रवास नहीं कर सकता। यही मामला हमारी ज़िंदगी के अंदर उम्मीद और खौफ का है।
यानि हमें अल्लाह से उम्मीद भी उतनी ही रखना है जितना खौफ होना चाहिए, और जितना खौफ है उतनी ही उम्मीद होनी चाहिए, दोनों के दरमियान कमी बेशी नहीं होनी चाहिए। यहाँ मैं आप लोगों के सामने जो बातें रखने की कोशिश कर रहा हूँ वो खौफ से मुतालिक है, यानि अल्लाह का खौफ, इसका माना और मफहूम क्या है। खौफ इलाही और उम्मीद और रजा के फ़वाद क्या है कि इंसान जब उसके दिलों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला का खौफ पैदा होता है तो अल्लाह ताला का खौफ बंदे के दिल में खैर व भलाई के कामों की तरफ ले जाता है, यानि अल्लाह का खौफ ये हमें अच्छाइयों की तरफ आमदा करता है जिससे हम नेक काम करते हैं और हर बुरे काम से रोकता है। ये अल्लाह के खौफ का मतलब है। कोई ये कहता है कि मैं अल्लाह से डरता हूँ, आम तौर से लोग कहते हैं ना कि मैं अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। सही बात है, वो किसी से नहीं डरता बल्कि अल्लाह से भी नहीं डरता है, तभी तो इतने सारे अच्छे कामों को तर्क करता है और बड़े बड़े गुनाहों के कामों को अंजाम देता है। बहादुरी और जसारत दिखाते हुए कहता है मैं अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता, गीबतें करता है, चुगलियाँ करता है, बोतान तराशियाँ करता है और बड़े बड़े गुनाहों के काम अंजाम देता है, सच में अल्लाह का डर दिलों के अंदर नहीं है। तो ये बात जो ज़बान से अदा की जाती है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ज़बान किसे कहने की वजह से इंसान अल्लाह से डरने वाला बन जाए, बल्कि हकीकत में अल्लाह से डरने वाला वो है। और अल्लाह के डर का मफहूम ये है कि हम नेक कामों की तरफ रगबत करें, नेक कामों को ज़्यादा से ज़्यादा अंजाम देने की कोशिश करें और हर किस्म के बुरे कामों से बचें। ये अल्लाह के खौफ का मतलब है। अब खौफ से मुतालिक एक अहम बात और भी है कि शैतान के ताल्लुक से अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया सूरह आल इमरान के अंदर कि इन्नमा ज़ालिकुमुश शैतान युखव्विफु औलिया, कि ये शैतान है जो अपने दोस्तों से डराता है, चेले चपाटों से, यानि जो शैतानों के हमनवा हैं, जो भी बुरे काम करने वाले हैं। अब यहाँ एक बात बहुत अहम है जो मैं बयान करने जा रहा हूँ। हमारे दिलों के पर जब अघियार का यानि अल्लाह के अलावा का खौफ, अभी हम देख रहे हैं कि हमारे पर ऐसी हुकूमत, ऐसा हाकिम मुसल्लत हो चुका है जो हमारे दीन, हमारे मजहब और इस्लाम और मुसलमानों से बुग्ज़ और नफरत रखता है, वो हमारी शनाख्तों को मिटाने की कोशिश कर रहा है, वो हमारी इस्लामी तहजीब और कल्चर का दुश्मन बना हुआ है, तो हमें डर लगने लगता है। ठीक है, फितरी तौर के पर दुश्मनों का डर अलग चीज़ है, लेकिन ये खौफ जो हमारे अकीदे के पर हावी हो जाए, इतना ज़्यादा हमें डरा दे कि हम अल्लाह से ज़्यादा इन लोगों से डरने लग जाए, ये मतलूब नहीं है। शैतान वही तो चाहता है, वो अपने औलिया से यानि जो शैतानी काम करने वाले इस्लाम दुश्मन है, इस्लाम के खिलाफ साजिशें रचते हैं, उन लोगों से डराता है। आज हम देखें इसमें ख़ास तौर से मीडिया का भी बड़ा अहम किरदार है, उर्दू मीडिया भी ये ऐसी खबरें लाते हैं, इस अंदाज से खबरों को पेश करते हैं कि मुसलमानों को डराया जाए, किससे, अल्लाह से नहीं बल्कि गैरुल्लाह से डराया जाए, हुकूमतों से डरा दिया जाए, ये मतलूब नहीं है और ये पसंदीदा खौफ नहीं है, बल्कि शैतान यही चाहता है इन्नमा ज़ालिकुमुश शैतान युखव्विफु औलिया, कि ये शैतान हैं जो अपने औलिया से यानि जो शैतानी काम के करने वाले हैं उनसे डराता है। फला तखाफूहुम, अल्लाह क्या कह रहा है, उनसे मत डरो। ये जो हमें डराने की कोशिशें की जा रही है दुनिया की ताकतों से, जालिमों से और मुसलमानों के खिलाफ साजिश रचने वाले इन तमाम लोगों से, नहीं, हमें इन लोगों का डर हमारे अंदर नहीं आना चाहिए। कुरान कह रहा है फला तखाफूहुम, इनसे मत डरो, ये शैतान के औलिया हैं, ये शैतान चाहता है कि इनका डर तुम्हारे दिलों में अल्लाह से ज़्यादा हो जाए, नहीं डर होना चाहिए तुम्हारे दिलों में। साफ कुरान मजीद कह रहा है फला तखाफू, कि तुम उनसे मत डरो, वखाफूनी, मुझसे डरो, अल्लाह से डरो, ये अल्लाह कह रहा है, उन लोगों से नहीं मुझसे डरो, इन कुंतुम मोमिनीन, हकीकत में अगर तुम मोमिन हो, यानि मोमिन वो होता है जो अल्लाह से डरता है। यानि अल्लाह से डर का मतलब क्या है, ऐसे तमाम उमूर के बारे में वो चौकन्ना होता है जो अल्लाह के सामने पेश होने के बाद उसे डर लगता है, मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, कयामत के दिन अल्लाह के सामने पेश होने से डरता है। खुतबे मसनूना के फौरन बाद सूरह नाजियात की एक आयत मैंने आपके सामने पेश की, अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही,
कि जो शख्स अल्लाह के सामने खड़ा होने से डरा, यानी उसे एहसास है कि अल्लाह के सामने मुझे खड़ा होना है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर कोई अल्लाह के सामने अकेला पेश होगा, लैसा बैनहू व बैन अल्लाही तर्जुमान, अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई ट्रांसलेशन करने वाला नहीं होगा। हम में से हर शख्स को अल्लाह के सामने अकेले पेश होना है, हर कोई तन्हा जाएगा, अल्लाह के सामने उसके साथ कोई नहीं होगा, ना उसके बाप होंगे, ना तो बच्चे होंगे, ना बीवी होंगे, ना ख़ानदान वाले लोग, ना उसके दोस्त अहबाब उसके साथ में जाएंगे। जैसा कि हम दुनिया के अंदर देखते हैं कि अगर कोई शख्स किसी मुकदमे के अंदर, किसी केस के अंदर या किसी जुर्म के अंदर फंस जाता है तो रिश्तेदार दोस्त अहबाब उसकी मदद के लिए वहाँ पर पहुँच जाते हैं। आदमी उन लोगों के ज़रिए से अपने आप को बचा ले जाता है या अपनी सज़ाओं को कम करा लेता है। आसानियाँ उसे लगती है अपने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों की बुनियाद पर। आखरत में ऐसा नहीं होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लैसा बैनहू व बैन अल्लाही तर्जुमान, अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई तर्जुमान, ट्रांसलेशन करने वाला, तर्जुमानी करने वाला नहीं होगा। इंसान अपनी दाहिनी तरफ देखेगा उसके नेक आमाल होंगे, बाएं तरफ देखेगा तो उसकी बदआमालियाँ होगी और उसके पीछे जहन्नम होगी। वो भाग कर जाएगा तो कहाँ जाएगा? ये अल्लाह के सामने पेशगी का आलम है। तो अल्लाह के सामने, और तिर्मिज़ी की रिवायत भी है कि बंदे के कदम अपनी जगह से टल नहीं सकते, हिल नहीं सकते, यहाँ तक कि उससे सवालात किए जाएंगे इल्म के बारे में कि जितना इल्म शरीयत का था उसके मुताबिक उसने कितना काम किया, कितना अमल किया। उसकी जवानी के बारे में सवाल होगा, अल्लाह ने जवानी अता की थी जिसमें उसके पास बड़ी कुव्वत थी, ताकत थी, कमाने के लिए उसके पास हुनर था, सब कुछ था, तो अपनी इस जवानी को उसने किन कामों के अंदर लगाया। माल के बारे में सवाल होगा, मीन आई नक्तसब वफी मा अनफका, के माल उसने कहाँ से कमाया, किस जगह के पर खर्च किया, ये सवालात होंगे। अपने जिस्म के बारे में होगा, फी मा अबला, जिस्म को किन कामों के अंदर सड़ाया गलाया, ये सवालात होंगे। यही डर और खौफ है जिसका तस्करा अल्लाह ने यहाँ पर किया, इन सवालात का, अल्लाह के सामने पेश होने का, जवाबदही का। वह अम्मा मन खाफ मकाम रब्बी, जो अल्लाह के सामने पेश होने, खड़े होने से डरा, यानी डर की बुनियाद के पर जो तैयारी होनी चाहिए थी, अच्छे से अच्छे काम होने चाहिए थे किया और बुरे कामों से अपने आप को बचाया। वनहन नफ्स अनिल हवा, और अपने नफ्सों को ख्वाहिशात से, यहाँ बड़ा मसला ख्वाहिशात का है। इंसान ख्वाहिशात के पीछे अपने आप को इतना तबाह कर रहा है, अल्लाह रहम करे। शादी ब्याह के मौके के पर देखिए, एक बच्चा है, पहला है, आखिरी है, ये है, वो है, और उसी की बुनियाद के पर ख्वाहिशात के पर ख्वाहिशात, और एक आसान सी सुन्नत को इंतहाई मुश्किल बना दिया गया ख्वाहिशात की बुनियाद के पर। आज ये हमारे दरमियान इर्तिदाद के जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, हमारी बच्चियाँ बहुत सारे मसाइल हैं। एक तो हम उन्हें मस्जिदों में आने नहीं देते, दीन की तालीमात से आशना नहीं करते। ठीक है, स्कूल और कॉलेजेस, इस्लाम हमें इल्म हासिल करने से नहीं रोकता, लेकिन ऐसा इल्म जिसके बारे में कुरान मजीद कहता है इक़रा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ो अपने रब के नाम के साथ जिसने तुम्हें पैदा किया है, यानी वो इल्म जिसमें अल्लाह का डर और अपने मालिक, अपने खालिक के बारे में मारफत होनी चाहिए, ऐसे इल्मों के साथ तालीम हासिल करना है। अल्लाह से हट कर, या तो दीन इस्लाम से जुदा होकर नहीं, बल्कि इज्जत जो हमें अता की गई है, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं नहन क़ौमुन आज़न अल्लाह बिल इस्लाम, हम वो कौम हैं जिन्हें अल्लाह ने इस्लाम की बुनियाद के पर इज्जत अता की है। अगर हमारी माएँ, हमारी बहनें और हमारी बच्चियाँ ये समझती हैं कि वो इस्लाम को छोड़ देंगी, पर्दे को बालाए ताक रख देंगी और इस्लामी तालीबात से अपने आप को मुबर्रा कर लेंगी, उसकी बुनियाद के पर उन्हें इज्जत मिलेगी, कतन इज्जत मिलने वाली नहीं है, बल्कि उनकी इज्जत का राज इस्लाम में है। उनकी इज्जत को चार दीवारी के अंदर महफूज कर दिया गया है, उनकी इज्जत और नामूस को हिजाब के अंदर रखा गया है। ये इस्लाम ने औरतों को इज्जत अता की है, औरतों को कैदी नहीं बनाया बल्कि उन्हें इज्जत अता की है। आज दुनिया में जितने भी लोगों को आप देखिए, मलका एलिजाबेथ या दुनिया की जितनी नाम और शख्सियात हैं, क्या हर कोई उन तक पहुंच सकता है, हर कोई उन्हें देख सकता है, हर कोई उनसे मुलाकात कर सकता है? नहीं। क्यों? इसलिए कि उनका मकाम बहुत बुलंद है,
तो अल्लाह ने मोमिना औरतों को ईमान की बुनियाद के पर बहुत बड़ा मकाम अता किया है कि हर कोई ऐरा गैरा उन तक नहीं पहुँच सकता। जहाँ तक इस्लाम ने उन लोगों के लिए इजाज़त दी है वहीं तक उन लोगों की इजाज़त है, और ये उनकी इज्जत के लिए, तौकीर के लिए है, ना कि उन्हें कैदी बनाने के लिए या चार दीवारी के अंदर मुकैद करने के लिए है। नहीं, बहरहाल ये जो औरतों के ताल्लुक से मसाइल पैदा हुए, बयान करने का मकसद ये है कि दीनी तालीमात अगर हम मस्जिद के दरवाज़े इन लोगों के लिए खोल दें और बच्चियों के अंदर दीनी तालीम का एहतमाम करें तो इस तरह के मसाइल पैदा नहीं होंगे। वनहन नसानिल हवा, अपने नफ्स को ख्वाहिशात से रोके। हम अपनी बच्चियों को इन चीज़ों के बारे में, अपने आप को भी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ कहा ख्वाहिशात जब बेलगाम हो जाती हैं तो मसाइल खड़ा करती हैं, लेकिन इन्हीं ख्वाहिशात को अगर शरीयत के ताबे कर दिया जाए तो कभी मसाइल पैदा नहीं होंगे। जिस तरह के जानवर अगर बेलगाम होता है तो मसाइल पैदा करता है, काबू में नहीं रहता, तो ख्वाहिशात उससे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक साबित होती है। जानवरों को जिस तरह लगाम लगाने के बाद काबू में किया जाता है, उसी तरह हमारी ख्वाहिशात को शरीयत की लगाम ज़रूरी है, तब ये काबू में रहेगी और हम किसी जगह पर भी बद अखलाकी का या बदमस्की का या इस्लाम के ख़िलाफ़ जाने का शिकार नहीं होंगे। हमारे आमाल महफूज होंगे, हमारे मामलात महफूज होंगे, हमारी शादियां महफूज होगी, हमारे बच्चे महफूज होंगे, हमारी बच्चियां, हर कोई जवान वगैरह हर कोई महफूज रहेगा। ख्वाहिशात को काबू करने की बुनियाद के पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ कहा ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवाहु तबअल लिमा जीतु बिह। तुम में का कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपनी ख्वाहिशात को मेरी लाई हुई शरीयत के ताबे नहीं कर देता। हम ये सोचे मुसलमान भी रहें और अपनी भी चलाने की कोशिश करें, नहीं। कुरान साफ कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू बिस्सिल्मि काफ्फा, ईमान वालो पूरे तौर के पर इस्लाम में दाखिल हो जाओ, इस्लाम को फॉलो करो, इस्लाम के मुताबिक चलो, ये नहीं को इस्लाम को अपनी मर्जी अपनी ख्वाहिश के मुताबिक चलाने की कोशिश करो, ये गुमराही की बड़ी वजह है। तो खौफ का असल मफहूम ये है कि अल्लाह तबारक व तआला को, अल्लाह तबारक व तआला के डर की बुनियाद पर अच्छे कामों को किया जाए और बुरे कामों से अपने आप को बचाया जाए। कुरान मजीद ने कई जगह पर कहा, जैसा कि सूरह मादा में अल्लाह ने कहा फला तक्षउन्नास वक्षउनी, लोगों से मत डरो मुझसे डरो, इसलिए कि जवाब मुझे देना है, तुम लोग मुझे जवाबदार हो, ये नहीं कि लोगों के जवाबदार, लोग क्या कहते हैं क्या करते हैं वो हमारे नज़दीक कोई अहमियत नहीं रखता। आज लोगों के दरमियान एक बड़ा मसला यही है, लोग क्या कहेंगे, अगर हम ऐसा करेंगे तो लोग क्या सोचेंगे। हर किसी की अपनी अपनी सोच है, वो सोचेंगे, हम किसी की सोच के पाबंद नहीं हैं। अपने आप को अल्लाह तबारक व तआला की शरीयत के ताबे कीजिए, यही दरअसल हमारी कामयाबी का राज है। नीस अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा में इरशाद फरमाया वइयाय फरहबून, सिर्फ मुझ ही से डरो, मेरे अलावा किसी से मत डरो। कुरान साफ साफ मुतालबा कर रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मतबा खुतबा इशाद फरमाया, खुतबा इशाद फरमाते हुए आपने इशाद फरमाया वलौ तअलमूना मा अअलमू, अगर वो चीज़ जो मैं जानता हूँ तुम जान लो लदहिकतुम कलीला वलबकैतुम कसीरा, तो बहुत ज़्यादा रोगे और हंसोगे बहुत कम, तुम्हारा हंसना कम हो जाएगा और रोना बढ़ जाएगा, इसलिए कि जो चीज़ें मैंने देखा है वो तुमने नहीं देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नम का मुशाहदा किया जिसमें सजाएं दी जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ सूद खोरों को देखा कि जिन्हें खून की नदी के अंदर डुबोया जा रहा है, वो किनारे आता है और फरिश्ता उसे पत्थर मारकर फिर उसी नहर के अंदर फेंक देता है। आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ देखा एक शख्स के सर के पर फरिश्ता एक भारी पत्थर मारता है, सर चकनाचूर हो जाता है, उसके बाद जब पत्थर लुढ़क कर जाता है फरिश्ता दोबारा उस पत्थर को लेकर आता है जब तक इसका सर अपनी पहली हालत में आ जाता है। ये अजाब मुसलसल जारी है, किसके लिए है, कहा कि ये उन लोगों के लिए है जिनका सर नमाज के वक्त भारी हो जाता था, यानी नमाज पढ़ने में सुस्ती महसूस होती थी, लापरवाही कोताही करते थे। ये सारी चीज़ें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखी। तो जहन्नम के अजाब को आपने देखा है, जिसका सबसे हल्का अजाब ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा लरजुलुन तूज़ौ फी अखमस कदमैही जमरतान यगली मिन्हुमा दिमागुहु, के जिसके पैर के नीचे
आग के दो अंगारे दो गोले रखे जाएंगे, इसकी बुनियाद के पर उसका दिमाग हांडी की तरह खौलेगा और वो ये समझ रहा होगा कि आज मुझे सबसे सख्त तरीन अजाब दिया जा रहा है, हालांकि वो सबसे हल्का अजाब होगा। ये चीज़ें इंसान अगर देख ले सुन ले तो रूह कांप जाएगी। हम दरअसल खौफ नहीं रखते, जहन्नम के अजाब के बारे में हमें इल्म नहीं है। दुनिया में इंसान अगर पुलिसों को देख लेता है किसी मुजरिम को मारते हुए तो डर जाता है, ये दुनिया का अजाब है, बहुत हल्का है। आखरत का अजाब जिसका तसव्वुर नहीं कर सकते, इंतहाई संगीन इंतहाई सख्त। वल अज़ाब अल आखिरत अशद व बका, इंतहाई हवलनाक और डरावना ख़तरनाक होगा और हमेशा बाकी रहने वाला है। ऐसा नहीं है कि वो चंद दिनों के लिए चंद हफ्तों के लिए दिया जाए उसके बाद छोड़ दिया जाए, ये अजाब मुसलसल रहेगा। खौफ का असल मफहूम क्या है? क़ुरान मजीद ने अल्लाह तबारक व तआला के ताल्लुक़ से खशियत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कहा इन्नमा यक्षल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, के अल्लाह से वही लोग डरते हैं जो उलमा है, यानि जो अल्लाह का इल्म रखते हैं उसकी सिफात का। तो अल्लाह की सिफात के साथ उससे डरना ये खशियत है। एक आम लोगों का डर होता है जो अल्लाह के बारे में उतना इल्म नहीं रखते, लेकिन इंसान का इल्म जितना बढ़ता जाएगा, जितना अल्लाह के बारे में जानता जाएगा, उतना खशियत उसके दिलो दिमाग के अंदर बढ़ती जाएगी। इसीलिए अल्लाह के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इल्म हासिल करना चाहिए। कुरान मजीद सूरह मोहम्मद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, जान लो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। तो जब यह इल्म हमें हासिल होगा तो नतीजा क्या होगा? अल्लाह का खौफ, अल्लाह की खशियत दिलों के अंदर बढ़ती जाएगी। तो इस बुनियाद के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वही कहा वल्लाही इन्नी लअख्शाकुम लिल्लाह व अत्काकुम ला, अल्लाह की कसम मैं तुम लोगों के दरमियान सबसे ज़्यादा अल्लाह की खशियत और अल्लाह का खौफ रखने वाला और अल्लाह से डरने वाला हूँ। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला को सबसे ज़्यादा जानते थे, और जब सबसे ज़्यादा अल्लाह का इल्म है, अल्लाह की सिफात का, अल्लाह की ज़ात के बारे में सबसे ज़्यादा इल्म इंसानों के अंदर मखलूक के दरमियान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, तो यकीनी बात है कि उसी इल्म की बुनियाद के पर अल्लाह से उतना डरते हैं, उतनी खशियत है। तो जितना ज़्यादा अल्लाह के बारे में इल्म होगा बंदे के अंदर, उसी के बकदर अल्लाह का खौफ पैदा होगा, और जितना इल्म अल्लाह के बारे में कम होगा उतना ज़्यादा वो अल्लाह से नहीं डरेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ एक बात, एक मिसाल डर के ताल्लुक से बयान करके मैं अपनी बात को मुकम्मल कर देता हूँ। तफसीर इब्ने कसीर के अंदर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये आयत इरशाद फरमाई या अय्युहल्लज़ीन आमनू क़ू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा, के ईमान वालों अपने आप को और अपने घर वालों को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान है और पत्थर, यानि जिन पत्थरों को लोग पूछते थे मूर्तियों को, वो भी जहन्नम के अंदर डाल दी जाएगी और इंसान भी होंगे। यानि वहाँ मुशरिक और शुरका जिन्हें अल्लाह के अलावा शरीक बना लिया गया था, सब वहाँ मौजूद होंगे। तो ये हालत होगी। जब ये आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान असहाबे किराम थे, तो उनमें से एक उमर रसीदा बुज़ुर्ग सहाबी थे, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल, क्या जहन्नम के पत्थर भी इस दुनिया के पत्थरों की तरह हैं? यानी जिस तरह दुनिया के पत्थर होते हैं। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कसम है मुझे उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, जहन्नम की पहाड़ी चट्टानों में से सिर्फ एक चट्टान भी सारी दुनिया के पहाड़ों से बड़ी है। सारी दुनिया के पहाड़, हमारे अपने दरमियान भी बहुत सारे पहाड़ है, आपको पता है, देखते हैं आप पहाड़ों से घिरे हुए हैं। आपने कहा जहन्नम की एक चट्टान, चट्टान किसको कहते हैं? पहाड़ी का एक हिस्सा होता है, वो चट्टान कहलाती है जो पहाड़ी का एक हिस्सा होता है। आपने कहा एक हिस्सा पहाड़ी का जो चट्टान होता है जहन्नम का, ये दुनिया के तमाम पहाड़ों से बड़ा है, यानी दुनिया के तमाम पहाड़ों को एक जगह कर दिया जाए तो ये जहन्नम की सिर्फ एक चट्टान का मुकाबला नहीं कर सकता, पहाड़ की बात तो जुदा है, ये हालत है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ये बयान फरमाया तो वो बुज़ुर्ग सहाबी गश खा कर बेहोशी के आलम में गिर गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्त मुबारक उनके दिल के पर रखा तो महसूस फरमाया कि अभी उनकी ज़िंदगी की रमक बाकी है,
यानी धड़कनें चल रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें पुकारा और कहा कि अय बुज़ुर्गो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, यानी कलमे का इकरार करो, कलमा पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म भी है लक़ीनु मौताकुम ला इलाहा इल्लल्लाह के, अपने मुर्दा यानि जो शख्स मौत के करीब पहुँच चुका हो, सकरात के आलम में हो, वहाँ रोना धोना नहीं करना है बल्कि ला इलाहा इल्लल्लाह कलमे की तलकीन करना है। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्नमल आमालु बिल खवातीम, इंसान का खात्मा जिस चीज़ के पर होगा उसी के पर एतबार होगा, जिस अमल के पर उसकी ज़िंदगी का खात्मा होगा उसी एतबार से उसके साथ फ़ैसला किया जाएगा। तो तौहीद के पर, कलमे के पर ज़िंदगी का खात्मा होना चाहिए, वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तो उस सहाबी ने कलमे तौहीद कह दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें जन्नत की बशारत दे दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा ने अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल क्या यही अंजाम होने पर यही बशारत हमारे दूसरों लोगों के लिए भी है, यानी जो भी कलमे तौहीद के पर मरेगा उसके लिए जन्नत की बशारत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ। उसके बाद आपने ये आयत तिलावत की सूरह इब्राहिम की ज़ालिका लिमन खाफ मकामी व खाफ वईद, ये हर उस शख्स के लिए है यानी जन्नत की बशारत आखरत की कामयाबी हर उस शख्स के लिए है जो मेरे सामने खड़े होने और मेरी वईद से डर गया, यानी जो डर गया वो कामयाब हो गया। हम कहते हैं ना जो डर गया वो मर गया, ये दुनियावी एतबार से है, लेकिन आखरत में जो अल्लाह से उसके अजाब से डर गया जहन्नम से डर गया वो कामयाब हो गया और उसके लिए ऐसे आमाल किया जिसकी बुनियाद के पर वो अल्लाह के यहाँ सुरखुरू हो सके। यहाँ सलफ़ सालेहीन के एक दो वाक़यात हैं इंतहाई मुख्तसर के, जब वो लोग कुरान मजीद को सुना करते थे तो उनकी हालत क्या होती थी। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात में एक मरतबा कहीं जा रहे थे, एक शख्स कुरान मजीद की तलावत कर रहे थे, करीब जाकर दीवार से कान लगाकर सुना तो कुरान मजीद की वो आयतें थीं जो उनके दिल को डरा गई, उसकी बुनियाद के पर वो महीना भर बीमार रहे और लोगों को उनकी बीमारी की वजह मालूम नहीं पड़ पाई कि आखिर वो किस वजह से बीमार हुए, इयादत करने के लिए बीमार पुरसी के लिए जा रहे, यानि अल्लाह के कलाम कुरान मजीद को सुनने के बाद दिलों के अंदर इतना खौफ तारी होता था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने एक मरतबा नमाज फ़ज्र अदा करने के बाद सलाम फेरा, इंतहाई गमगीनी और शिकस्ता दिली के आलम में थे, हाथों को मल रहे थे, तो वो कहने लगे कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम को देखा है, आज मैं उनके मुशाबा किसी को नहीं देख रहा हूँ। मैं देखा करता था कि वो सुबह उठते थे तो परागंदा बाल और गर्द आलूद खाली हाथ होते, यानी उनकी कैफियत बिल्कुल जुदा होती थी, परेशानी का आलम होता था, उनकी पेशानियों पर दोनों आँखों के दरमियान बकरी की खुर की तरह निशान होते जो सजदे के हुआ करते थे, वो रात रात भर क़याम करते थे और सजदे में अपनी रात को गुजारा करते थे, इबादत करते हुए कुरान मजीद की तिलावत करते हुए, वो बारी बारी कभी पेशानी के बल सजदे में होते, कभी अपने कदमों के बल क़याम में हुआ करते थे और जब सुबह किया करते थे तो अल्लाह का जिक्र किया करते थे, वो कसरत से इबादत से यूं झुके होते जैसे आंधी के वक्त दरख्त झुक जाते हैं, उनकी आंखों से आंसुओं की झड़ी लगी रहती थी, यहाँ तक कि उनके कपड़े भीग जाते थे। यह साहबे किराम का आलम था जो अल्लाह के खौफ, अल्लाह की मार्फत, उसके असमा व सिफात, अल्लाह के बारे में इल्म की बुनियाद के पर खशियत तारी होती। हज़रत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह खौफ इलाही के नतीजे में बीमार हो जाया करते थे और ये बहुत तवील है, बहुत सारे वाक़यात इस बुनियाद के पर हैं। बयान करने का मकसूद ये है कि हमें अल्लाह के बारे में मार्फत हासिल करना होगा, अल्लाह के असमा व सिफात के बारे में। अल्लाह अगर गफूर रहीम है, बड़ा बख्शने वाला, बड़ा रहम करने वाला, तो जब्बार है, कहार है, वो अजाब ऐसा लेकर आता है जिसके बारे में तसव्वुर नहीं किया जा सकता। उसने कौम आद को, समूद को, कौम नूह को दुनिया से मिटा दिया, नाम निशान मिट गया उनका, पूरी के पूरी बस्तियों का तबाह बर्बाद किया। ये जलजले, ये आसमान से होने वाली तूफानी बारिशें और ये ज़मीन के अंदर पैदा होने वाली हलचलें सब अल्लाह के अजाब का हिस्सा है, ये सब उसी कवी कादिर और मुतलक ज़ात के इख्तियार में है। तो अल्लाह बड़ा बख्शने वाला, बड़ा रहम करने वाला है, लेकिन साथ ही साथ वो गुनाहों की बुनियाद के पर सज़ा भी देने वाला है और यही उम्मीद व खौफ अगर बंदे के अंदर पैदा हो जाए, यानि अल्लाह तबारक व तआला की मगफ़िरत, उसकी रहमत की उम्मीद और साथ ही साथ उसके अदाब का डर,
तो यकीनी बात है कि उसकी दुनिया और आखरत संवर जाएगी। इसके नतीजे में वो कोई गलत काम नहीं करेगा, किसी के ऊपर जुल्म नहीं करेगा, बल्कि मैं कहता हूँ कि अगर कोई शख्स अल्लाह से डरने वाला शरीयत का पाबंद है तो वो अपने मुल्क का सबसे बेहतरीन शहरी होगा, वो अपने घर के अंदर का सबसे बेहतरीन फ़र्द होगा, समाज में सबसे बाइज्जत होगा, इसलिए कि शरीयत और दीन के मुताबिक चलने वाला हर एतबार से बेहतर। अगर वो ताजिर है सबसे बेहतरीन ताजिर होगा, अगर वो टीचर है सबसे बेहतरीन मुअल्लिम होगा, अगर वो किसी जगह का जिम्मेदार है तो सबसे बेहतरीन जिम्मेदार होगा। इसलिए कि इस्लाम अल्लाह के खौफ की बुनियाद के पर उसे गुनाहों से रोकता है, करप्शन से रोकता है, रिश्वत दगाबाजी हर किस्म के गलत उमूर से रोकता है और हर खैर की तरफ उसे लेकर जाता है। ये अल्लाह के खौफ अल्लाह के डर के फवायद है और उससे उम्मीद रखना चाहिए, यह नेक अमालियों की बुनियाद के पर है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि परोदिगार हमें उसकी ज़ात से और उसके सामने हिसाब व किताब से, जहन्नम से और अल्लाह के सिफात अस्मा इन सारी चीज़ों की बुनियाद के पर जो डर और खौफ और खशियत होनी चाहिए, अल्लाह वैसा खौफ और खशियत हमारे दिलो दिमाग के अंदर बसा दे जो हमें नेक कामों की तरफ आमादा करे और बुराइयों से रोक दे, और हमें अल्लाह की ज़ात से ऐसी उम्मीद रखने की तौफीक दे कि हमारी ज़िंदगी का खात्मा ईमान के पर हो और ये चीज़ हमारी कामयाबी की दलील बन जाए। जब तक अल्लाह हमें दुनिया में रखे इस्लाम के पर रखे और हमारा खात्मा ईमान के पर फरमाए। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीमुन मलिकुन बरौफुर रहीम।